स्वागत है दोस्तों मेरे YouTube चैनल सुपरस्टार सानी ट्रिक में। दोस्तों आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए इस लाल कलर के बटन को दबाकर और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए टेक्नोलॉजी वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए। तो दोस्तों मैं आपके लिए एक नया टिप्स और ट्रिक लेकर आया हूँ। प्लीज़ दोस्तों आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके ही जाइएगा। तो दोस्तों आपको यानी जो टिप्स और ट्रिक मैं बताने वाला हूँ, जिस टिप्स और ट्रिक का नाम है अपने नाम का रिंगटोन आप कैसे डाउनलोडिंग कर सकते हैं और अपने फ़ोन पे सेव कर सकते हैं। बहुत ईजी तरीका है। इसके लिए आपको सबसे पहले करना क्या है दोस्तों, आपको जानी है क्रोम पे या गूगल से खोल सकते हैं और आपको यहाँ पे सर्च करनी है FDMR इन। तो मैं यहाँ पे सर्च कर दिया FDMR इन, तो यहाँ पे कर देता हूँ। तो देखिए दोस्तों आपके सामने एक इस प्रकार का एक इंटरफेस ओपन होगा। तो दोस्तों आपको करना क्या है, यहाँ पे सर्च रिंगटोन पे क्लिक करना है। सर्च रिंगटोन पे तो ये देखिए यहाँ पे सर्च रिंगटोन ऑफ योर नेम फ्रॉम और ह्यूग कलेक्शन ऑफ नेम रिंगटोन बाय इंटरेटिंग योर फर्स्ट नेम सर्च बॉक्स। तो इसमें आपको करना क्या है, अपना नाम लिख देना है। तो दोस्तों यहाँ पे नीचे वाले में तो मेरा नाम है रोशन, तो मैं यहाँ पे रोशन लिख देता हूँ। तो यहाँ पे आपको करना क्या है, नीचे सर्च लिखा हुआ है, मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। तो ये देखिए मेरा जो है यानी थोड़ा नेट स्लो है तो ये सर्च हो रहा है। तो ये देखिए आपके सामने एक इस प्रकार का इंटरफेस ओपन होगा। देखिए यहाँ पे दे रहा है रोशन कुमार मिश्रा सोम पिकअप द कॉलिंग। ये देखिए रोशन सिंह आपको कोई दिल से याद कर रहा है, मिस्टर रोशन दास आपको जो अच्छा लगे। रोशन आपके व्हाट्सएप पे मैसेज आया है, तो मैं यहाँ पे क्लिक हियर टू गो डाउनलोड इस पर भी क्लिक कर सकता हूँ। यहाँ से भी इसको डाउनलोडिंग कर सकता हूँ। तो देखिए यहाँ पे क्लिक कर सकता हूँ मैं, क्लिक हियर टू डाउनलोड पेज। थोड़ा मेरा नेट जो है कि यानी स्लो है, इसलिए थोड़ा ये यहाँ पे देखिए आ गया। यहाँ पर आपको इसको डाउनलोडिंग करनी है ना। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए रिंगटोन डाउनलोड करने के लिए नीचे दिए गए डाउनलोड बटन पे क्लिक करें। तो दोस्तों आपको करना क्या है, इस पर क्लिक करनी है आपको। तो ये जो आपका रिंगटोन है वो डाउनलोडिंग हो जाएगा। तो आपको जो भी से करना है, बीटमेट अगर आपके पास है तो इसमें कर सकते हैं। तो मैं क्रोम से करता हूँ और आपको यहाँ से रिंगटोन सुन भी सकते हैं। तो ये देखिए दोस्तों मैं आप लोगों को रिंगटोन सुना के बताता हूँ कि रिंगटोन मेरा जो है वो कैसा है। सुनिएगा थोड़ा ध्यान से। रोशन राज आपका फोन बज रहा है, प्लीज उठा लो। रोशन राज आपका फोन बज रहा है, प्लीज उठा लो। रोशन राज आपका फोन बज रहा है, प्लीज उठा लो। तो दोस्तों आपको करना क्या है, यहाँ पे एक सबसे राइट साइड में नीचे डाउनलोड टाइप का बटन दिखाई दे रहा है ना, इस पर आपको क्लिक करना है। तो ये डाउनलोड देखिए डाउनलोडिंग होने लगा और ये देखिए आपके सामने डाउनलोडिंग होकर इस प्रकार का ओपन भी हो जाएगा। तो मैं इसे ओपन कर लेता हूँ। ये स्टोरेज में आ गया, डाउनलोड हो चुका है। रोशन राज आपका फोन बज रहा है, प्लीज उठा लो। रोशन आप इसे रिंगटोन पे सेव कर सकते हैं। दोस्तों आप इस प्रकार के टिप्स और ट्रिक जानना चाहते हैं आगे भी तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप सब्सक्राइब कर लीजिए इस लाल बटन को दबाकर।